عزیز طلبہ و طالبات، آداب۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے پیش کردہ اس پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کا یہ پروگرام پنچایتی راج نظام پر مشتمل ہے۔ اس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ پنچایتی راج کس طرح سے وجود میں آیا اور کن ارتقائی مراحل سے ہوتا ہوا آج کس مرحلے میں ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہندوستان کا قانون ایک بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ہندوستان کے قانون میں ڈائریکٹیو پرنسپلز آف اسٹیٹ پالیسی میں کے دفعہ 40 میں اسٹیٹ کو یہ ڈائریکشنز دیے گئے ہیں کہ وہ پنچایتی راج کا انعقاد کرے اور لوگوں کو آگے آنے کے لیے اس میں اکسایا جائے، تاکہ ہندوستان کے دیہی ترقی، ہندوستان کے دیہاتوں میں معیشت اور سماجی ترقی کو یقینی بنایا جا سکے۔ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز شروع کیے گئے۔ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز کا مقصد یہ تھا کہ ہندوستان کے دیہات کو ڈیولپمنٹ سے جوڑا جائے، ہندوستان کے دیہی علاقوں کو وہ ساری چیزیں فراہم کی جائیں جو انہیں چاہیے، جن کی انہیں ضرورت ہے۔ وہ سارے پروگرامز جو کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے نام پہ دیے گئے تھے، اس سے خاطر خواہ فائدہ نہ ہوا اور حکومت ہند نے 1956 میں کمیٹی بنائی، جس کی اگوئی بلونت رائے مہتا نے کی، اور اسی لیے اس کمیٹی کا نام بلونت رائے مہتا کمیٹی نام سے جانا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، اس کمیٹی کا مقصد یہ تھا کہ وہ یہ جاننے کی کوشش کرے، یہ پتہ لگائے کہ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز کے ناکامی کے اسباب کیا ہیں، کیوں یہ سارے پروگرامز ناکام ہو رہے ہیں۔ بلونت رائے مہتا کمیٹی نے 1956 میں اپنی رپورٹ پیش کی، اور اس رپورٹ میں اس نے یہ کہا کہ پنچایتی راج اداروں کا قیام ہونا چاہیے۔ پنچایتی راج اداروں کے قیام سے ہی کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے پروگرام کی کامیابی جڑی ہوئی ہے۔ اگر یہ ادارے نہیں قائم کیے گئے تو کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہندوستانی دیہات میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس ریکمنڈیشن کے پیچھے، پنچایتی راج کے قیام کے پیچھے ایک مقصد یہ تھا کہ چیزوں کو ڈیموکریٹائز کیا جائے، یعنی ہندوستان کے ہر فرد تک ان کو پہنچایا جائے، چیزوں کو ڈیسنٹرلائز کیا جائے، یعنی ہر آدمی کو جو فیصلہ لینے کے پروسیسز ہیں ان میں شامل کیا جائے۔ اور اسی کے پیچھے بلونت رائے مہتا کمیٹی نے اپنی سفارش میں یہ کہا کہ ہندوستان میں تین سطحی پنچایتی راج کا نفاذ ہو۔ جب ہم ہندوستان کے پنچایتی راج کو شروع سے لے کے آج تک دیکھتے ہیں، جو وقت بیتا ہے اس پہ، ان کو سامنے رکھتے ہوئے، ان کے فیزز کو سامنے رکھتے ہوئے، پورے ماحول کو ہم 5 حصوں میں بانٹ سکتے ہیں۔ پہلا حصہ جو 1950 سے شروع ہو کے 1960 تک کا ہوتا ہے، دوسرا حصہ 1961 سے 1964 کا ہے، اور تیسرا حصہ 1965 سے 1985 تک کا ہے۔ آخری حصہ جو 1986 سے اور 1992 تک کا ہے، وہ کافی اہمیت کا حامل ہے۔ پہلا حصہ جس کو ہم 1950 اور 1960 کے درمیان رکھتے ہیں، اس میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہندوستان کے قانون میں ڈائریکٹیو پرنسپلز آف اسٹیٹ پالیسی میں دفعہ 40 میں یہ کہا گیا کہ حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرح کا کام کرے، کہ وہ پنچایتی راج کا انعقاد کرے۔ عزیز طلبہ، پہلی 5 سالہ منصوبے میں حکومت ہند نے اس چیز کی کوشش کی کہ دیہات کے مقامی لوگوں کو آگے لایا جائے، تاکہ وہ اپنے مسائل کا حل خود سے سوچ سکیں اور ان کو بتا سکیں۔ 1956 میں ساتھ یہ کمیٹی نے، جب بلونت رائے مہتا کمیٹی نے یہ ریکمنڈیشن دیا کہ ان کو پنچایتی راج اداروں کا قیام کیا جائے، اور اس نے یہ سفارش کی، اس کے ساتھ 1959 میں ان دونوں کوششوں کے نتیجے میں، ایک طرف تو بلونت رائے مہتا کمیٹی کی ریکمنڈیشنز جس نے یہ کیا کہ دیہاتوں میں یا ہندوستانی دیہاتوں میں 3 سطحی پنچایتی راج کا نفاذ کیا جائے، دوسری طرف حکومت ہند کے 5 سالہ منصوبے کے تحت یہ کوششیں کہ لوگوں کو آگے لایا جائے اور ان کے مسائل کا حل انہی سے طلب کیا جائے۔ ان دونوں کوششوں کے نتیجے میں 1959 میں سب سے پہلے راجستھان میں اس کا قیام عمل میں آیا، اور اسی وقت اس کے جسٹ بعد آندھرا پردیش میں پنچایتی راج کا نفاذ ہوا۔ یہ تو رہا وہ پہلا فیز جس کو ہم 1950 اور 1960 کے درمیان رکھتے ہیں۔ دوسرا فیز
1961 और 1964 का है। 1964 और 1965 के दरमियान इन सारी चीज़ों के नतीजे में धीरे धीरे करके हिंदुस्तान की 15 रियासतों में से तकरीबन 12 रियासतों में इस चीज़ का नफाज हुआ। ये तो था नफाज, लेकिन उस वक्त चूँकि कोई ऐसी गाइडलाइन, कोई ऐसा जाप्ता बहुत ही मुंजमित शक्ल में मौजूद नहीं था, इसलिए उन रियासतों के ढांचे, रियासतों में मौजूद पंचायतों के ढांचे मुख्तलिफ थे। उसके बाद जो अगला फेज़ आता है 1965 से 1985 का, 1965 और 1985 के दरमियान पंचायती राज की शक्ल, इसका ढांचा, इसके मकासद ये बिगड़ते गए। पंचायती राज के पीछे जो मकसद था, पंचायती राज सिस्टम को डेवलप करने के पीछे जो मकसद था वो फौत होता चला गया। उसके पीछे कि लोगों को डेमोक्रेटाइज़ किया जाए, फैसिलिटीज़ को डेमोक्रेटाइज़ किया जाए, हर आदमी तक सारी सहूलतें पहुंचाई जाएं, लोगों को आगे लाया जाए कि वो अपने मसाइल का हल करने में ख़ुद से आगे आ सकें और उनके सॉल्यूशंस दे सकें, ये चीज़ फौत होती गई। इसके असबाब तलाशने के लिए कमेटीज़ बनाई गई और ये पाया गया कि करप्शन, नेपोटिज़म और इसके अलावा और चीज़ें, गवर्नमेंट की विल ना होना इसमें शामिल थी। धीरे धीरे करके इस दौरान इन पंचायतों को सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के ज़रिए पासशुदा अहकामात को अमल दरामद करने के लिए, उन अहकामात को अमल में लाने के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा। उनके ये हकूक़ कि वो अपने से खुद फ़ैसला करें, ये चीज़ें उनसे सल्ब कर ली गईं। ये सारी चीज़ें होती रहीं और आखिर में 1977 में जब ये सारी चीज़ें इनका हद, मतलब एक हद पार कर गई ये चीज़ें, तो 1977 में जनता पार्टी की हुकूमत ने अशोक मेहता कमेटी की तश्कील दी। अशोक मेहता कमेटी की तश्कील के पीछे हुकूमत हिंद का एक मकसद था जो सिर्फ ये पता लगाया जाए कि ये इसके असबाब क्या हैं और इनको क्या किया जाए कि ये चीज़ें सामने आ सकें, ये चीज़ें फिर से आगे आ सकें और पंचायती राज सिस्टम फंक्शनल हो सके। अशोक मेहता कमेटी ने 1978 में अपनी रिपोर्ट सौंपी। उस रिपोर्ट में उसने दर्ज ज़ेल ये नकात हुकूमत को सौंपे, जिसमें से पहली चीज़, पंचायती राज इदारों को और ज़्यादा अख्तियारात दिए जाएं, ज़िला परिषद को बुनियादी इकाई मानकर सियासी पार्टियां इसमें हिस्सा लें। तीसरी चीज़ जो उसने रिकमेंड की ये कि पंचायती राज में लोगों को ट्रेनिंग दी जाए। इस कमेटी ने यह महसूस किया कि हुकूमत के ज़रिए जो चीज़ें दी जाती हैं, हुकूमत के ज़रिए जो चीज़ें बताई जाती हैं, उसका इल्म लोगों को नहीं है। इन्हीं असना में इसी एक और कमेटी तश्कील दी गई जो सांथाना कमेटी के नाम से जानी जाती है। इस कमेटी को हुकूमत हिंद ने ये काम सौंपा कि ये कमेटी ये देखे कि पंचायती राज इदारों के पास फाइनेंस या पैसों का क्या मामला है, उनके पास किस तरह के रिसोर्सेज हैं कि वो अपने उन रिसोर्सेज को इस्तेमाल करके अपने मसाइल का हल कर सकें। सांथाना कमेटी ने जो बुनियादी तौर से सिफारिशात पेश की वो ये कि पंचायत को अख्तियार दिया जाए कि वो मखसूस टैक्स लगा सकें, रियासती हुकूमतें उनको ग्रांट्स दें, पंचायती राज इदारों को महसूल के ज़रिए दिए जाने वाले और जो चीज़ें हैं वो उनको दी जाएँ, पंचायत की मुख्तलिफ सतह पर आपसी लेन देन का रास्ता निकाला जाए। एक चीज़ जो बहुत अहम थी कि कोई भी आदमी तोहफे और तहाइफ के ज़रिए पंचायती राज को डोनेशन दे सकता था। ये चीज़ें थीं जो सांथाना कमेटी ने हुकूमत हिंद को सिफारिश की कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए ताकि पंचायती राज इदारों की मईशत और बल्कि उनके फाइनेंस, उनकी माली हालत बेहतर हो सके। ये सारी चीज़ें होती रहीं, लेकिन जो एक बहुत अहम मकाम पंचायती राज, एक बहुत ही अहम टर्निंग पॉइंट जिसको आप कह सकते हैं, वो पंचायती राज में 1985 में आया। वज़ीर आज़म ने 1984 में तमाम वज़ीर आलाओं को, रियासत के तमाम वज़ीर आलाओं को खतूत लिखे और उन खतूत में ये लिखा कि जल्द अज जल्द आप सारे पंचायती राज सिस्टम के सारे इलेक्शंस, जो भी पेंडिंग इलेक्शंस हैं वो सारे करवाइए और वो मेजर्स लीजिए, वो इकदामात कीजिए ताकि वो फंक्शनल हो सके। जो मुंजमित पड़ी हुई इकाइयाँ थीं
उन सब को एक्टिवेट किया जाए, इसके लिए खतूत लिखे गए और ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। नतीजतन सारे स्टेट्स में इलेक्शंस कराए गए, पंचायती राज के हर सतह पर उनको एक्टिव किया गया। इसी दौरान 1985 और 1986 में दो मजीद कमेटीज़ की तश्कील हुई। 1985 में केवी राव कमेटी की तश्कील हुई, जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह जानने के लिए अपॉइंट किया कि पंचायती राज को किस तरह से और बेहतर बनाया जा सके। इस कमेटी ने जो सिफारिशात दी वो पंचायती राज इदारों को फाल बनाया जाए और उनको वो सारी सहूलियात मुहैया की जाएं जो इसके लिए ज़रूरी हैं। दूसरी चीज़, ज़िलाई और ब्लाक की सतह पर उन्हें प्लान करने और देही तरक्याती कामों को मॉनिटर करने का काम सौंपा जाए। तीसरी चीज़ जो बहुत अहम है वो ये कि इन सारी चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए ब्लॉक को इन सारी तरक्याती कामों का कि रीढ़ की हड्डी समझा जाए और सारे काम इन्हीं के ज़रिए हों। ये तीन वो बुनियादी रिकमेंडेशंस थे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को के वी राव कमेटी ने सौंपा। दूसरी कमेटी जिसका मैंने अभी जिक्र किया कि 1986 में बनाई गई, जो एल एम सिंघवी कमेटी के नाम से मौसूम है, इस कमेटी को हुकूमत हिंद ने इसलिए बनाया कि ये देखे कि पंचायती राज के जो मसाइल हैं, जो फाइनेंस के मसाइल हैं, वो किस तरह से हल किए जाएं। इस कमेटी ने जो सिफारिशात दी उनमें पहली चीज़ कि पंचायती राज के इदारों के लिए मुनासिब आमदनी के ज़रियों का तायुन किया जाए। कमेटी ने यह भी महसूस किया कि पंचायती राज इदारे इलाकाई सतह पर किसी किस्म का टैक्स नाफिज करने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं, लिहाजा कुछ ऐसे टैक्स मुख्तस किए जाएं जो उन्हें करना ही करना हो। इन कमेटियों की सिफारिशात पर, ये दोनों कमेटियों की सिफारिशात को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने देखा और इन कमेटियों की सिफारिशात पर ये मंसूबा बनाया कि दस्तूर हिंद में एक तरमीम किया जाए। वो तरमीम हिंदुस्तानी पंचायती सिस्टम में बहुत ही अहमियत का हामिल है और उस चीज़ के बाद, उस तरमीम के बाद पंचायती राज सिस्टम जिसका जो के पीछे बनाने का इसके जो मकसद था वो पूरा हुआ होता दिखाई देता है। इन दोनों कमेटीज़ के सिफारिशात को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मिलाया और वो तरमीमात सामने लाई जो 73rd अमेंडमेंट के नाम से जाना जाता है। ये अमेंडमेंट 1992 में शुरू होके, जिसको 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ऑफ 1994 के नाम से जाना जाता है। अजीज साथियों, तलबा व तालिबात, ये तो वो ज़माना था जो एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव था उसके डेवलपमेंट का, यानी पंचायती राज निज़ाम जो हिंदुस्तान में वाक़ है उसका एक उसके अदवार थे जो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। मौजूदा शक्ल जो हिंदुस्तान में पंचायती राज की है वो 73rd अमेंडमेंट की बुनियाद पे है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 73rd अमेंडमेंट ये जाना जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1994 के नाम से। इसमें जो बुनियादी चीज़ें हैं वो ये बताई गई कि पंचायती राज की बुनियादी इकाई क्या होगी, पंचायती राज में 3-tier सिस्टम क्या होगा, इलेक्शंस कैसे होंगे, रिजर्वेशन क्या होगा, उनका दायरा कार क्या होगा, उनके इलेक्शन के लिए हुकूमतें क्या इंतज़ाम करेंगी, ये सारी चीज़ें उसमें बताई गई। उस 73rd अमेंडमेंट में अगर आप उसकी खसूसियात को देखें तो उसमें एक चीज़ बताई गई कि ग्राम सभा क्या होता है। ग्राम सभा विलेज पंचायत में मौजूद, गांव में मौजूद उन सारे लोगों पर मुश्तमिल एक सभा होती है जो वोट देने का हक रखते हैं। कोई भी आदमी जो किसी गांव की वोटर लिस्ट में इनरोल्ड है वो उस ग्राम सभा का मेंबर है। इस पूरे पंचायती राज के निज़ाम में ग्राम सभा एक ऐसी सभा होती है जो परमानेंट बॉडी है और इसका कोई टेन्योर नहीं होता, ये कभी डिसॉल्व नहीं होती। दूसरी चीज़ जो इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में है वो 3-tier ऑफ पंचायती राज, यानी पंचायती राज का सह सतही या तीन सतही निज़ाम है। वो तीन सतही निज़ाम, एक तो विलेज लेवल पे जिसको विलेज पंचायत के नाम से जाना जाता है, दूसरा जो इंटरमीडियरी लेवल पे जो अमूमी तौर से ब्लॉक लेवल पे पाया जाता है, और तीसरी सतह जो सबसे ऊपरी सतह है वो ज़िला लेवल यानी ज़िला परिषद के नाम से जानी जाती है।
ग्राम पंचायत के इलेक्शंस में मेंबर्स और सरपंच या मुखिया या प्रधान, जो मुख्तलिफ स्टेट्स में मुख्तलिफ नाम से जाने जाते हैं, इनका इलेक्शन डायरेक्ट इलेक्शन होता है, यानी रास्त इलेक्शन होता है। हर आदमी जो ग्राम सभा का मेंबर है वो ग्राम पंचायत के मुखिया या सरपंच को डायरेक्टली रास्त इलेक्ट करता है, जबकि ज़िला परिषद और ब्लॉक लेवल पे जो इलेक्शंस होते हैं ब्लॉक के और ज़िला परिषद के, उनके जो रहनुमा होते हैं उन कमेटीज़ के, उनका इलेक्शन बराह रास्त नहीं होता, उनका इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है और उन लोगों के ज़रिए होता है जो उन कमेटी में इलेक्ट होके आते हैं। तीसरी एक अहम चीज़ जो इस अमेंडमेंट में है वो रिज़र्वेशन इन पंचायत्स, यानी पंचायतों में सीटों का मुख्तस होना। पंचायतों में एसटी, एससी, ओबीसी, वेमेन, इन सारी चीज़ों, इन सब के लिए सीटें मुख्तस की गई हैं। इनके पीछे एक मकसद है कि इन लोगों को आगे लाया जाए। पंचायती राज के पीछे जो मकसद था कि उमूमी सतह पर जो लोकल लोग हों, जो उस गांव के लोग हों, उनको आगे लाया जाए ताकि वो अपने मसाइल हल करें। और इस रिज़र्वेशन पॉलिसी के पीछे ये है कि उस गांव के जो लोग हैं वो भी आगे आ सकें और उस गांव के जो डोमिनेंट ग्रुप है उस डोमिनेंट ग्रुप ही के हाथ में ये पूरा निज़ाम ना रह के रह जाए। इन सारी रिज़र्वेशंस में, चाहे वो एसटी की रिज़र्वेशन हो या एससी की हो या ओबीसी की हो, औरतों का 1/3 रिज़र्वेशन हुकूमत हिंद ने ज़रूरी किया है। इसके अलावा इन जनरल सारी सीटों पर 1/3 रिज़र्वेशन औरतों का होना चाहिए। एक और बिल जो अभी पेंडिंग में है, जो पास होना बाकी है, जिसका जिस पे मुबाहसे होने बाकी हैं, कि एक डिमांड है कि औरतों की सीट 50% की जाए, लेकिन वो अभी पास नहीं हो पाई है, इसलिए 1/3 ही रिज़र्वेशन औरतों का है। ड्यूरेशन ऑफ पंचायत, यानी पंचायत कितने दिनों के लिए होगी, इस पर उस एक्ट में बहुत ही वाज़ह तौर से ये बताया गया है कि उसका मियाद उसकी 5 साल की होगी। 5 साल में वो मियाद ख़त्म हो जाएगी। 5 साल से पहले पहले उसके इलेक्शंस हो जाने हैं ताकि दोबारा जो भी इलेक्ट होके आए वो इदारा फंक्शनल रहे, वो इदारा, उस इदारे पे कोई ऐसा वक्त नहीं आना चाहिए कि वो इदारा डिसफंक्शनल हो जाए इलेक्शन की वजह से। ये सारे काम हुकूमत हिंद ने अपने इस अमेंडमेंट के ज़रिए स्टेट रेस्पेक्टिव स्टेट लेजिस्लेशन को, यानी जो हुकूमतें हैं स्टेट की, वो हुकूमतें अपने तौर से ये तय करें कि उनको क्या करना है, कैसे करना है। ये वो बुनियादी पॉलिसीज़ हैं जो हुकूमत हिंद ने स्टेट्स को दिए हैं। इसमें एक क्लाज ये भी है कि वो कौन से लोग होंगे जो इसके लिए डिसक्वालीफाई होंगे। आर्टिकल 243F में ये बताया गया है कि कोई भी आदमी जो असेंबली का मेंबर हो सकता है, जो स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर हो सकता है, वो इसके लिए भी मेंबर हो सकता है। दोनों में जो बुनियादी फ़र्क है कि स्टेट असेंबली के मेंबर होने के लिए, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर होने के लिए एक शख्स की उम्र 24 साल होनी चाहिए, लेकिन एक विलेज पंचायत में इलेक्शन लड़ने के लिए उसकी उम्र सिर्फ 21 साल होना काफ़ी है। पावर्स एंड फंक्शंस के मुतालिक 73rd अमेंडमेंट में एक लंबी लिस्ट जोड़ी गई है और ये बताया गया है कि ये बुनियादी ढांचा है जो स्टेट असेंबलीज़ हैं वो अपने तौर से इसमें तरमीमात करें। वो ढांचा आपके सामने है। 11th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी जो 11वीं शिक है दस्तूर की, वो ये बताती है, जिसमें से जो पहली चीज़ है एग्रीकल्चर यानी ज़रात, ये काम ग्राम पंचायत के दायरे में आता है कि ज़रात और ज़रात का बढ़ाओ, ज़रात को कैसे आगे बढ़ाया जाए। दूसरी चीज़ लैंड रिफॉर्म, यानी ज़मीनी इस्लाहात और वैसी ज़मीनें जो बेकार हैं उनको कैसे इम्प्रूव किया जाए, उनको इस्तेमाल के लायक किस तरह से बनाया जाए। इरिगेशन का जो काम है, सिंचाई का जो काम है लोकल लेवल पे, उसको कैसे मॉनिटर किया जाए, पानी को किस तरह से बचाया जाए, पानी को किस तरह से इस्तेमाल किया जाए, पानी कैसे किया जाए कि इसको साल भर आप चला सकें, उसको वाटर हार्वेस्टिंग जिसको कहते हैं वो कैसे की जाए, ये चीज़ भी हुकूमत हिंद ने ग्राम पंचायत को दी है। जानवरों के पालने का काम, डेयरी, पोल्ट्री,
ये सारी चीज़ें भी, फिशरीज़, ये सब भी हुकूमत हिंद ने पंचायत को सौंपा है कि ये लोकल लेवल पे अपने दायरेकार, ये दायरेकार इनको दिया है कि लोकल लेवल पे ये रह के अपने फैसले करें कि इन चीज़ों को कैसे इम्प्रूव किया जाए। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़, जिसको कटेज इंडस्ट्रीज़ या छोटी छोटी ऐसे सनतें, उनको कैसे डेवलप किया जाए, उनको क्या किया जाए कि लोगों का उसमें पार्टिसिपेशन बढ़े। खादी और विलेज कटेज इंडस्ट्रीज़ का काम दिया गया है। रूरल हाउसिंग, पीने के पानी, पावर्टी कैसे ख़त्म की जाए, एजुकेशन, तालीम, प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन जिसमें शामिल है, टेक्निकल और ओकेशनल ट्रेनिंग, एडल्ट एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन, ये सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। लाइब्रेरीज़ का डेवलप करना, कल्चरल एक्टिविटीज़ करना, मार्केट लगवाना, फेयर्स लगवाना, हेल्थ एंड सैनिटेशन, फैमिली वेलफेयर की स्कीम्स, औरतों और बच्चों से मुतालिक स्कीम्स, समाजी फलाह की स्कीम, हैंडीकैप्ड और ऐसे लोगों की स्कीम जो मेंटली रिटार्डेड हैं उनके लिए, वीकर सेक्शन की तरक्की, और ऐसे लोग जो शेड्यूल ट्राइब्स, शेड्यूल कास्ट, वीमेन, इन सारे सेक्शंस की तरक्की के लिए, ये सारे 29, जिसमें कम्युनिटी डेवलपमेंट्स, कम्युनिटी एसेट्स डेवलप करना, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन, रोड्स, ब्रिजेस, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी, यानी वो एनर्जी जो पहले से नहीं है उसको कैसे डेवलप किया जाए, ये सारे 29 ऐसे एरियाज़ हैं जो हुकूमत हिंद ने इसमें 11th शेड्यूल, कॉन्स्टिट्यूशन के 11th शेड्यूल में रखा है। और ये सारे वो चीज़ें हैं जो ये माना जाता है कि ये पंचायती राज अपने लेवल पे इनको अपने मुनासिबत से, कि गांव में किस चीज़ की ज़रूरत है, क्या चीज़ें ज़्यादा हैं जिनका इस्तेमाल इन सारी चीज़ों के लिए किया जा सकता है, ये पूरे तौर से पंचायत के ऊपर छोड़ा है कि वो अपने ज़राए देखें और उन ज़राए को इस्तेमाल करते हुए इन मकासद को पूरा करें। पंचायती राज के इलेक्शन का एक शिक है जो इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में जोड़ा गया है। आर्टिकल 243K ये बताता है कि जो भी स्टेट्स हैं वो स्टेट्स अपने हिसाब से कवानीन बनाएं और उसको किया जाए। वो इलेक्शन कमीशन अपॉइंट करें, वो इलेक्शन कमीशन का अपॉइंटमेंट उस स्टेट के गवर्नर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो करे। उसमें स्टेट का कोई इंटरवेंशन नहीं होता, अलबत्ता स्टेट लेजिस्लेशन ये काम करती है। उस स्टेट लेजिस्लेशन में गवर्नर का भी कोई, जो इलेक्शन कमीशन होता है वो इंडिपेंडेंटली वो इलेक्शंस कराता है। कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जिनको इससे एग्जेम्प्ट रखा गया है, जो आपकी स्क्रीन पर हैं, जिसमें नागालैंड, मेघालय और मिजोरम, कुछ मणिपुर के हिल एरियाज, अरुणाचल प्रदेश को रिजर्वेशन से अलग रखा गया है, दार्जिलिंग के हिस्से को अलग रखा गया है, ये सारी चीज़ें हैं उसमें। अजीज साथियों, ये वो बुनियादी ढांचा है जिसकी बुनियाद पर आज पंचायत, हिंदुस्तान का पंचायती निज़ाम चल रहा है, और इन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए आज ये इतना फ़आल है। आज के वक्त में हिंदुस्तान में पंचायती निज़ाम के इस इम्प्लीमेंटेशन से लोगों को बहुत फ़ायदा मिल रहा है, अलबत्ता इसके कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका खातिर ख़ा फ़ायदा हुकूमत हिंद को नहीं मिल रहा है। बहुत सारे ऐसे स्टडीज़ सामने आई हैं जिनमें रिजर्वेशन के नाम पे औरतें प्रधान हैं गांव की, औरतें गांव को लीड करती हैं, लेकिन जब आप एक्चुअल में देखने जाइए तो वहाँ कोई और होता है। इसी तरह से जो डोमिनेंट कास्ट है गाँव की, भले सीट रिज़र्व होती है लेकिन डोमिनेंट कास्ट उस गांव की बागडोर अपने हाथ में लिए रहता है। ये वो चीज़ें हैं जो हिंदुस्तानी समाज में ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि धीरे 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 ये चीज़ें ख़त्म होंगी और इसका फ़ायदा लोगों तक पहुँचेगा। अजीज साथियों, मुझे उम्मीद है कि आपको इस सबक से पंचायती राज निज़ाम के इर्तिकाई मराहिल और आज का मौजूदा निज़ाम, उसकी बुनियादें समझ में आई होंगी, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन बुनियादों को सामने रखते हुए अपने इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं उसको महसूस करेंगे। आप जिस पंचायती निज़ाम में रहते हैं उसको आप देख सकते हैं और ये महसूस कर सकते हैं
कि इन चीज़ों की बुनियाद पे वहाँ क्या कमियाँ रह गई हैं जिनको आगे ख़त्म किया जा सकता है। अजीज़ तलबा, आज के इस सबक में मुझे कवी उम्मीद है कि आपको ये पता चला होगा कि हिंदुस्तान में पंचायती निज़ाम किन इर्तकाई मराहिल से होता हुआ आप तक पहुँचा है और आज किस मरहले में है। मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आज के पंचायती निज़ाम के कवानीन के मकासद क्या हैं और असल में समाज में क्या हो रहा है, इस पे भी आप अपने आसपास देखकर इस पे गौर करेंगे और ये उम्मीद और समाज को कंट्रीब्यूट करेंगे कि समाज उन मकासद को पूरा कर सके। इस मौजू पर मज़ीद जानकारी के लिए आप मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की निज़ामत फासिलाती तालीम के ज़रिए शाये शुदा किताबों से इस्तेफादा कर सकते हैं। एक नए उनवान के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आदाब।